छठ महापर्व को लेकर सरकार से लेकर जिला प्रशासन तक हाई अलर्ट पर है। लगातार निगरानी की जा रही है। मुख्यमंत्री से लेकर अधिकारी तक छठ घाटों की व्यवस्था से लेकर सुरक्षा व्यवस्था को लेकर गंभीर है। लेकिन सरकार के मुलाजिम पुलिस अधिकारी कितना सजग हैं, इसका एक नजारा आज जिला प्रशासन और पटना पुलिस की संयुक्त बैठक में दिखा। अधिकारी मन से दिशा निर्देश दे रहे थे तो नीचे पदाधिकारी खर्राटे भर रहे थे। घोषणा प्रणाली जो पीए सिस्टम होता है वो नहीं होने से ऐसी घटनाएं हो सकती हैं। अपर्याप्त उत्साहित भी होते हैं। एक और उस दिन बात हो रही थी फेलिसिटेशन का, अगर उनको सम्मान देते हैं तो वो बड़ संभावना ज्यादा रहती है। तो हम ज्यादा से ज्यादा समय जब तक लोग चले नहीं जाएं हम घाटों पे मौजूद रहें। सबके जाने जगहों पे दलदल था, मिट्टियां भरी हुई थी। कल भी मैं घाट देखने गया। इसमें एक आप सबसे अनुरोध होगा कि जो जिस दिन छठ का समापन या लास्ट डे होता है, लास्ट अर्घ होती है, उस दिन घाटों पर हम जो है जल्दी से जो इस समय रुकना चाहिए। जैसे ही मॉर्निंग वाली सुबह की अर्घ हो। हालात ये हो गए कि पटना के कमिश्नर को मन से ही कहना पड़ा कि नींद से जाग जाइए और नींद तोड़ने के लिए एक बार खड़े होकर बैठ जाइए। पटना के एसके मेमोरियल हॉल में बुधवार को जिला प्रशासन और जिला पुलिस के अधिकारी संयुक्त रूप से छठ महापर्व के आयोजन को लेकर प्रतिनियुक्त पुलिसकर्मियों और पदाधिकारियों को संबोधित कर रहे थे। इसमें पटना के आईजी, एसएसपी से लेकर तमाम थानेदार और सेक्टर प्रभारी तो मौजूद थे। प्रशासन की तरफ से कमिश्नर, जिलाधिकारी से लेकर तमाम अधिकारी भी मौजूद रहे, लेकिन नीचे कई पदाधिकारी और पुलिसकर्मी खर्राटे भर रहे थे। इस स्थिति को देखते हुए पटना के कमिश्नर को मन से कहना पड़ा कि आप लोग नींद से जाग जाइए। इसके लिए सभी लोग अपने स्थानों पर खड़े हो जाइए और फिर बैठिए। फिर से करता हूँ और कुछ बातें बताऊंगा। उससे पहले सबसे अनुरोध करूंगा कि एक बार हम लोग पूरी तरह नींद से जाग जाए। क्योंकि देख रहा था कुछ लोग सो रहे हैं, तो एक बार सब लोग खड़े होकर के फिर से बैठिए। एक बार सब लोग खड़े हो जाए। अब ठीक है, फिर से सभी लोग नीचे बैठ जाए। अब अगला काम करें, एक बार आंख बंद करके सांस को अंदर ले। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना